नमस्कार दोस्तों, जिया डिफेंस में आपका स्वागत है। दोस्तों, रोल्स रॉयस ने भारत के एमका जेट इंजन प्रोग्राम के लिए भारत को 2 ऑफर दिए हैं। जी हां दोस्तों, रोल्स रॉयस ने एक नए इंजन को जॉइंट डेवलपमेंट करने की अपनी इच्छा दिखाई है, जो यूरोजेट EJ200 पर आधारित नहीं होगा। एक लो बाईपास टर्बो फैन जिसे यूरोफाइटर टाइफून के पावर प्लांट के रूप में इस्तेमाल किया जाता है और पूरी तरह से खरोच से मतलब स्क्रैच से बनाया जाता है, ताकि बौद्धिक संपदा IP राइट्स भारत के स्वामित्व में होना चाहिए, जो EJ200 के मामले में नहीं होगा, जिसे बहुराष्ट्रीय इंजन निर्माण संघ के तहत 4 कंपनियों द्वारा विकसित किया गया है। दोस्तों, यूरोजेट टर्बो GmbH के पास EJ200 इंजनों की बौद्धिक संपदा IP अधिकार हैं। भले इस इंजन का उपयोग भारत के 5th जनरेशन एमका एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयर प्रोग्राम को चलाने के लिए 110 से लगाकर 120 किलो न्यूटन वर्ग के इंजन को विकसित करने के लिए किया जा सकता है, लेकिन रोल्स रॉयस के पास नहीं चाहते हैं कि अन्य जेट निर्माता जैसे एवियो इंडस्ट्री डी टर्बो प्रोपल्सर ITP MTU एरो इंजन कार्यक्रम का हिस्सा बने। इसलिए भारत के लिए एक स्वच्छ स्लेट मतलब नई डिजाइन की पेशकश करना चाहते हैं। रोल्स रॉयस के साथ BAE सिस्टम द्वारा एक दूसरा ऑफर भी दिया गया है, जो कि भारत के ग्लोबल कॉम्बैट एयर प्रोग्राम में एक भागीदार देश बन गया है, जिसके तहत इटली और जापान के सहयोग से 6ठी पीढ़ी के फाइटर जेट को विकसित करने की योजना है। रोल्स रॉयस ने नए जेट इंजन कार्यक्रम पर प्रभारी होगा, जो एक अनुकूलित थर्मल प्रबंधक प्रणाली जैसे नेक्स्ट जनरेशन इंजन तकनीक को शामिल करेगा और बुद्धिमान ऊर्जा प्रबंधक के साथ मिलकर बिजली उत्पादन क्षमता में वृद्धि करेगा, जो भारत को नए इंजन तक पहुंच प्रदान करेगा, जो यह कर सकता है कि भारत में एमका प्रोग्राम के लिए उपयोग करे। ब्रिटिश टेम्पेस्ट फ्यूचर कॉम्बैट एयर सिस्टम प्रोग्राम, जिसे 2018 में लॉन्च किया गया था, कुछ समय के लिए भारत के साथ चर्चा का विषय रहा है, जो कि इन सर्विस डेट के साथ लड़ाकू जेट के विकास में अंतर्राष्ट्रीय भागीदारों को आकर्षित करने के लिए एक व्यापक धक्के के हिस्से के रूप में है। अगले दशक के मध्य के आसपास दोस्तों, रोल्स रॉयस ने भारत को 2 ऑफर दिए हैं और दोनों ऑफर इतने जबरदस्त दिए हैं। दोस्तों, एक ऑफर तो उन्होंने ये कहा है कि EJ200 आपको हम EJ200 के जो यूरोफाइटर टाइफून है उसके इंजन की टेक्नोलॉजी ट्रांसफर दे सकते हैं, और वो भी 110 से लगाकर 120 किलो न्यूटन थ्रस्ट उससे पैदा की जा सकती है। पर दोस्तों, रोल्स रॉयस ने यह कहा है कि इसको 4 कंपनियों ने मिलकर विकसित किया है, इसलिए इसको IP राइट्स देने में दिक्कत आएगी। इसलिए हमारा यह कहना है कि हम भारत को एक नया इंजन जो स्क्रैच से बनाकर मतलब पूरी तरह से उसकी डिज़ाइन नहीं होगी, और भारत के जिस प्रकार से 5th जनरेशन फाइटर जेट के और 6th जनरेशन फाइटर जेट है उसके हिसाब से इंजन भी 6th जनरेशन बनाया जाएगा, और भारत जो कहेगा 110 किलो न्यूटन 120 या 130 उतने का इंजन हम बना देंगे भारत के लिए। और दोस्तों, दूसरा ऑफर रोल्स रॉयस ने यह दिया है कि हम 6th जनरेशन फाइटर जेट टेम्पेस्ट प्रोग्राम में जो इटली जापान UK मिलकर बना रहे हैं, इस प्रोग्राम में भारत को भी शामिल करना चाहते हैं। अगर भारत इसमें शामिल हो जाता है तो एक तो भारत को टेम्पेस्ट प्रोग्राम में शामिल हो जाएगा और उसको 6ठी पीढ़ी के फाइटर जेट मिल जाएगा, और दूसरा अगर भारत अपने एमका प्रोग्राम को भी चालू रखना चाहता है तो उसके लिए भी उसी इंजन को हम भारत को ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी दे देंगे और IP राइट्स भी भारत को पूरी तरह से दे देंगे। तो भारत का एमका प्रोग्राम भी तैयार हो जाएगा और भारत का इधर टेम्पेस्ट प्रोग्राम में भी भारत ये तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों, उनका ये कहना है कि अगर टेम्पेस्ट प्रोग्राम में भारत जुड़ता है तो भारत को खर्चा भी कम आएगा, क्योंकि 4 देश मिलकर इसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं तो खर्चा बढ़ जाएगा आपस में, और भारत को एक 6ठी पीढ़ी का टेम्पेस्ट फाइटर जेट मिल जाएगा, जिसको 4 कंट्री की टेक्नोलॉजी मिलकर बना रही है, तो बहुत जोरदार फाइटर जेट मिलेगा। और दूसरा ऊपर भारत को दोस्तों इंजन और उसकी टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करने के लिए भी तैयार है और IP राइट्स भी दे देंगे। और दोस्तों, उनका ये भी कहना है कि अगर आपको समझ में नहीं आता तो हम आपको 100% टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करेंगे, और उसके बाद आप इस इंजन को संशोधित करेंगे जब भी 120 किलो से 130 किलो न्यूटन थ्रस्ट बनाएंगे। अगर आपको उस समय भी कोई दिक्कत आती है तो रोल्स रॉयस कंपनी आपके साथ मिलकर विकसित करेगी उस इंजन को और आपका सपोर्ट करेगी, ताकि आप 120 किलो या 130 किलो न्यूटन थ्रस्ट पैदा कर सकें। और दोस्तों, आपको पूरा IP राइट्स दिया जाएगा ताकि आप अभी भी इस फाइटर जेट को एक्सपोर्ट कर सकें। और दोस्तों, रोल्स रॉयस का ये भी कहना है कि जो GE कंपनी अमेरिका की जनरल इलेक्ट्रिक, वो कभी भी आपको IP राइट्स नहीं देगी। दोस्तों, उन्होंने भी ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी 100% के लिए तो कह दिया है, पर दोस्तों उनको अपने अमेरिकन सरकार मतलब कांग्रेस की इजाज़त लेनी पड़ती है। पर दोस्तों, उसको लाइसेंस के लिए भारत को IP राइट्स के लिए अभी तक अमेरिका ने इजाज़त नहीं दी है, जबकि UK की रोल्स रॉयस कंपनी को UK की सरकार ने इजाज़त दे दी है कि भारत को आप IP राइट्स दो या पूरा इंजन भी दे सकते हो, आप जो चाहे करें, पर हमारी तरफ से पूरी छुट्टी है। पर दोस्तों, रोल्स रॉयस का ये भी कहना है कि आपको IP राइट्स के लिए अमेरिका कह देगा, पर आपको कभी भी IP राइट्स नहीं देगा, यहाँ तक कि आपको टेक्नोलॉजी तो ट्रांसफर कर देगा, पर जब भी आप उसको संशोधित करना चाहेंगे, जब एक F414 इंजन की टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करने की बात कर रहा है GE, तो दोस्तों उससे हम जब 98 किलो न्यूटन से 120 किलो न्यूटन इनहेंस करेंगे, तब दोस्तों हमारे को IP राइट्स नहीं होने की वजह से अमेरिका से पूछना
पड़ेगा। अगर एम का प्रोग्राम बन भी जाता है और अगर हम किसी देश को एक्सपोर्ट करते हैं तो उसके लिए भी हमारे को अमेरिका से पूछना पड़ेगा। यह कहना है रोल्स रॉयस का। और दोस्तों रोल्स रॉयस की बात बिल्कुल सही है कि अमेरिका एक धोखेबाज कंट्री है और दोस्तों उस पर भरोसा नहीं किया जा सकता, क्योंकि दोस्तों बात 2 साल की हो गई है। जनरल इलेक्ट्रिक ने 2 साल पहले कहा था कि हम F414 इंजन की टेक्नोलॉजी भारत को ट्रांसफ़र कर रहे हैं और भारत के लिए हम बनने के लिए 10 साल लगते हैं दोस्तों फाइटर जेट इंजन को बनने में, नया इंजन बनाते हैं तो। और दोस्तों उसको इन्हांस भी करते हैं या टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र भी करते हैं तो भी समय लगता है। अभी दोस्तों F414 इंजन को लेकर टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र भी नहीं की है जी ने, जबकि उस बात को 2 साल हो गए। और अमेरिका कब इजाज़त देगा और कब हम टेक्नोलॉजी लेंगे, तब तक तो हमारा रोल्स रॉयस कह रहा है कि आपको देने के लिए तैयार है। रोल्स रॉयस ने दोस्तों पहले भी हमारे को 6th जनरेशन टेम्पेस्ट प्रोग्राम में जब जापान नहीं जुड़ा था उस समय भी कहा था कि हम भारत को जोड़ना चाहते हैं। और दोस्तों यूके ने यह भी कहा था कि हम आपके एम का प्रोग्राम में भी जुड़ना चाहते हैं अगर आप चाहें तो, पर भारत ने मना कर दिया था कि एम का फाइटर जेट को हम ही विकसित करेंगे अकेले और हमारा DRDO विकसित कर लेगा। और दोस्तों यूके ने ये ऑफर भी दिया था और जापान भी दोस्तों एम का फाइटर जेट में शामिल होने के लिए तैयार था। उसने कहा था कि आप हमारे को शामिल कर दीजिए। तो दोस्तों मुझे लगता है कि आपको बताएं कि हमारा तेजस एयरक्राफ्ट है अभी वो बहुत डिले चल रहा है। उसके लिए प्रधानमंत्री मोदी जी ने भी अभी क्लास लगाई है HAL की और कहा है कि आपका प्रोडक्शन बहुत धीरे है। और दोस्तों हमारे तेजस फाइटर जेट का जो खरीद नहीं रहे हैं लोग बाग, उसका कारण भी यही है कि प्रोडक्शन बहुत धीरे है। जब हमारे तेजस MK1 हमारे को टाइम पे नहीं दे सके ये दोस्तों, तो दोस्तों एम का फाइटर जेट हमारे को कब दे सकेंगे, ये 2040 या 45 तक MK2 देंगे। तो इससे अच्छा है कि हम टेम्पेस्ट प्रोग्राम में जुड़ जाएं। तो एक तो दोस्तों वो 6th जनरेशन फाइटर जेट है, यूके वहाँ पर प्रोडक्शन करेगा और हमारे को ज़्यादा पैसे भी नहीं लगेंगे, 4 देशों में बढ़ जाएंगे। दूसरी तरफ हमारे एम का प्रोग्राम के लिए भी हमारे को टेक्नोलॉजी ट्रांसफर, और वो तो कल ही इंजन बनाने के लिए तैयार हो जाए। अगर आज भारत हाँ कर दे तो वो कल आ जाए भारत में और टेक्नोलॉजी ट्रांसफर और नया इंजन बनाने लग जाए। तो दोस्तों 5-7 साल इंजन बनाने में लगेंगे। तो भारत को कुछ न कुछ भारत की सरकार को निर्णय लेना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों भारतीय वायुसेना में फाइटर जेट की बहुत ज़्यादा कमी है और हमारे को 2 फ्रंट वार का बहुत बड़ा खतरा है। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। क्या हमारे को यूके के साथ जुड़ना चाहिए या अमेरिका पर भरोसा करना चाहिए? दोस्तों आपकी राय हमारे लिए महत्वपूर्ण है। जय हिंद लिखना ना भूलें। जय हिंद दोस्तों।